तो अगर आपकी गाड़ी में भी अजीब सा साउंड आ रहा है, गाड़ी सुनाता हूँ मैं, तो इसका बैंड पाइप अभी खोलना पड़ेगा। तो अभी हमने एग्जॉस्ट को फिक्स कर लिया है वापस से, तो आवाज़ सुनाते हैं हम आपको। नॉर्मल तो कुछ नहीं करना है, आपको बैंड पाइप खोलना है एक बार, और जो अपना ये मफलर होता है स्टॉक वाला, इसको बैंड पाइप से अच्छे से जॉइन करना है एंड फिर से आप उसकी फिटिंग कर देना। टिल देन राइड हार्ड, राइड सेफ, स्टे सेफ।